दोस्तों नमस्कार। आप लोग कैसे हैं? दोस्तों आजकल बारिश बहुत तेज है। आज हम आपके बारे में नहीं, अपने बारे में नहीं, यानी सबके बारे में हम बात करेंगे। किसके बारे में बात करेंगे? योग के बारे में भी बात करेंगे और कुछ स्वस्थ रहने के बारे में भी बात करेंगे कि कैसे हम स्वस्थ रह सकते हैं। दोस्तों आपने सुना होगा, बहुत सारे लोगों को ये प्रॉब्लम होती है, रात को सोते समय उनको नींद नहीं आती, और अगर नींद आती भी है तो उनको खर्राटे बहुत तेज आते हैं। वो बगल के लोगों को सोने नहीं देते हैं। इससे बड़ी उहापोह की स्थिति हो जाती है कि जो बगल में इनके आप पड़ोस में सो रहा है उसको बड़ी दिक्कतें होती है कि ये तो बहुत तेजी से खर्राटे लेते हैं, नाक बजाते हैं, डिस्टर्ब होता है। आज उसी के बारे में हम आपको बताएंगे, जानकारी देंगे कि आपको खर्राटे क्यों आते हैं और खर्राटे खत्म करने के कौन सा उपचार करें। जी हाँ दोस्तों, जब आप सोते हैं तो बहुत लोगों को तो नींद नहीं आती है। जिनको नींद नहीं आती है वो अपना पैर गर्म पानी से धोकर सोएं और सोते समय किसी तरह का विचार ना करें। और जिनको खर्राटे आते हैं, जिनको नींद नहीं आती है, उनके बारे में भी बात करते हैं। जो खर्राटे बहुत तेज़ी से लेते हैं तो उनको क्या करना है, उनका उपचार ये है कि देसी गाय का घी सोते समय अपनी नाक में, दोनों नाकों में एक एक बूंद डाल लें और थोड़ा जोर से खींच लें। बहुत जोर से नहीं खींचना है, जोर से खींच लें ताकि नाक में वो घी चला जाए। जैसे वो नाक में घी चला जाएगा, उनको लेटेंगे तो विचार मग्न होकर लेटते हैं तो उनको बहुत ही अच्छी निद्रा आएगी। सुख से वो पूरी रात 6 से 7 घंटे 8 घंटे सो सकेंगे। और अगर खर्राटे हैं तो खर्राटे की समस्या बिल्कुल ठीक हो जाएगी। किसी को खर्राटे आते हैं तो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। ये उपचार आप करके देखिए और अपने कमेंट बॉक्स में आप हमको बताइए कि आपका ये खर्राटा ठीक हुआ कि नहीं, नींद आपकी अच्छी आई कि नहीं आई। खर्राटे की सबसे अच्छी दवा है, बाजार से भी अच्छी दवा है कि आप देसी घी ले आइए। देसी घी आप अपनी नाक में एक बूंद इसमें एक बूंद उसमें सोते समय डालिए। जल नहीं ग्रहण करना है, उसके बाद पानी उनी पहले पी लीजिए फिर डालिए। डालने के बाद आपको बहुत अच्छी नींद आएगी। थोड़ा जोर से सांस लेकर खींच लीजिएगा, बहुत जोर नहीं खींचिएगा, नॉर्मली खींचिएगा, नहीं तो जहाँ नहीं पहुँचना चाहिए वहाँ भी पहुँच जाएगा। इसलिए इस उपचार को आप करिए तो आपको नींद भी आ जाएगी और आपके खर्राटे भी खत्म हो जाएंगे धीरे धीरे। बहुत ही अच्छा उपचार है, इसको लोग करिए और करने के बाद आप कमेंट बॉक्स में बताइए। हमारे निरोगी काय चैनल को सब्सक्राइब करिए, आइकन बटन दबाइए और अगर आपको पसंद आता है तो आप अपने व्यू को प्रकट करिए, व्यू को बताइए और इस वीडियो को लोगों में शेयर करिए ताकि उनको खर्राटे की और नींद की जो प्रॉब्लम है, समस्याएं हैं, वो ठीक हो सकें। अपने जितने भी यार दोस्त हैं आपका ठीक हो जाए तो आप उसको फैलाइए, लोगों को बताइए। दूसरी चीज़ दोस्तों, आजकल हम चाय बहुत ज़्यादा पीते हैं। अर्ली मॉर्निंग जब उठते हैं तो सबसे पहले चाय ही चाहिए। चाय नहीं पीना है। चाय 80 बीमारियों को हमारे शरीर में लाता है। इसलिए सवेरे आप जल ग्रहण करिए, 2 गिलास पानी सवेरे उठ करके पीजिए। चाय बिल्कुल पीना बंद कर दीजिए। अगर चाय पीते हैं तो आपके पेट में अम्ल बनता है। बात रोग आपको 80 बीमारियों से जकड़ देता है। आँख की रोशनी भी डिम पड़ जाती है, कमर दर्द होने लगता है, साटका हो जाता है, गठिया हो जाती है, एसिडिटी हो जाती है। तो ऐसे भी चाय पीने से एसिडिटी होती है, जिसको अम्ल कहते हैं। जब बात रोग ज़्यादा हो जाता है तो बहुत सारी बीमारियां पकड़ती हैं। इसलिए दोस्तों आप लोगों से मैं ये कहना चाहता हूँ अपने चैनल के माध्यम से कि आप चाय पीना बंद कर दीजिए। बहुत लोग तो बेड टी ही लेते हैं, बहुत लोग तो कई चाय लेते हैं। ऑफिस में चले जाइए तो चाय से ही नाश्ता शुरू करते हैं। चाय पीना यदि अत्यंत आपके लिए आवश्यक है तो आप पानी गर्म कर लीजिए, उसको घूंट घूंट पीजिए। अगर उससे भी मन नहीं भरता है तो आप पानी ले करके उसमें थोड़ा सा गुड़ डाल लीजिए और नींबू निचोड़ लीजिए, उसको पीजिए। वो बहुत फ़ायदेमंद है। लेकिन चाय पीना दोस्तों बंद कर दीजिए।
चाय पीने से ही आज बहुत सारी बीमारियां आती हैं, जिसमें शुगर, हार्ट अटैक, बीपी, ये सारी बीमारियां चाय पीने से आ रही हैं। इसलिए दोस्तों चाय पीना बंद कर दीजिए, क्योंकि चाय जैसे हम पीते हैं अम्ल हमारे पेट में बनने लगता है, जिसको हम एसिडिटी कहते हैं। तो हमारी ये सलाह है कि आप सभी लोग चाय पीना धीरे धीरे बंद कर दीजिए। उसकी जगह पे आप गर्म पानी पीजिए। गर्म पानी में आप नींबू गुड़ डाल करके उसको पी सकते हैं। इससे आपका स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा और आप बीमारियों से भी दूर रहेंगे। इसी के साथ मैं ये कहना चाहूँगा कि जो है हमारे इस चैनल के मार्फत लोगों को ये चीज़ बताइए और चैनल को सब्सक्राइब करिए, आइकन बटन को दबाइए और अपने व्यू प्रकट करिए, लोगों को शेयर करिए इस वीडियो को। यही आपसे अपेक्षाएं हैं। इसी के साथ मैं 31 पार्ट अपना ख़त्म करता हूँ दोस्तों। जय हिंद, नमस्कार। अपने खर्राटे को भगाइए और चाय पीना बंद कर दीजिए। लास्ट में आपसे मैं यही कहना चाहता हूँ। हैव ए नाइस डे।